आज हम अपनी धन्नो को लेके आए हैं उसी के डॉक्टर के पास। तो डॉक्टर साहब को हमने काम पे लगा दिया। अभी आप लोगों ने देखा कि उसके स्टार्टर का प्रॉब्लम हो रहा था, बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था। तो डॉक्टर साहब ये खोलने में लग गए। अब देखो मरीज़ के अंदर से क्या निकाला, फिर बताओ तो आपको क्या दिक्कत था। ये जो है ये है बेंडेक्स, इसको कहते हैं बेंडेक्स। ये एक्टिवा होता है जब स्टार्टर का प्रॉब्लम होता है तो ये आप दिखा देना। तो इसको पहले ऑयल से क्लीन वगैरह करके, मस्त ग्रीसिंग वगैरह करके इसको फिट करेंगे। देखो ऑयलिंग वगैरह होने के बाद साफ़ करके उस पर ग्रीस वगैरह लगाने के बाद उसको वापस से उसकी सेम जगह पे लगा दिया। अब एक बार हम आपको ये लगाने के बाद वापस से दिखाते हैं साउंड लास्ट में। अब देखना साउंड में फ़र्क हो जाएगा और ये फिर धीरे धीरे जितना चलेगा उतना जल्दी ठीक हो जाएगा।